20 ग्राम घी और उसमें 20 ग्राम गुड़ मिलाकर उसको मेल्ट कर लेंगे और उसको आप यूज़ करेंगे तो जो आपकी सूखी खांसी है वो बिल्कुल जड़ से ठीक होती है। मुझे याद है कि हमारी दादी जो रोटी का आखिरी रोटी होती थी उसको गुड़ और घी से दिया करती थी, शायद आपकी दादी भी दिया करती होगी। हम गुड़ और घी खाएंगे तो हमारी सूखी खांसी बिल्कुल ठीक होगी। आप ये घर पे करिए और बिल्कुल कारगर उपाय है ये आज का नहीं, सदियों का आजमाया उपाय है, आप भी करके देखिए।